ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. تو آج میں آیا ہوں اپنی یونیورسٹی میں, ہمارے جیولوجی ڈپارٹمنٹ میں ایگزیبیشن اسٹارٹ ہو چکا ہے اور ان کی کچھ محنت جو انہوں نے اپنے پروجیکٹ بنائے ہیں اور آج وہ شو کر رہے ہیں اپنے جونیئر کے سامنے تاکہ ان میں یہ جذبہ پیدا ہو جائے, وہ بھی ایگزیبیشن دیکھ لے. جو سینئر ہیں انہوں نے یہ پروگرام ارینج کیا ہے اور یونیورسٹی کی تعاون سے یہ پروگرام ارینج ہوا ہے ان کے لیے تاکہ ان کی جتنی بھی جونیئر ہیں وہ یہ پروگرام دیکھ کے اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کریں کہ ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے. تو آج ان کی جو محنت ہے, جو انہوں نے پروجیکٹ بنائے ہیں, ان کو دکھانا ہے آپ کے سامنے. مشورہ ہٹک یونیورسٹی کے اس جیولوجی ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹ کسی سے کم نہیں, اور آج انہوں نے شو کر دیا اپنی محنت کا صلہ اپنے جونیئر اپنی یونیورسٹی کے تمام اسٹوڈنٹ کے سامنے رکھا ہے. تو آئیے دکھاتے ہیں ان کے ایکسپیریمنٹ, ان کے جتنے پروجیکٹ ہیں ایک ایک دکھاتے ہیں. چلو آؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا جو پروجیکٹ ہے, ہم نے جو ماڈل تیار کیا ہے, وہ ہمارے پاس ہے سولر انرجی. سولر انرجی میں اس طرح ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک سولر پلانٹس ہوتا ہے. سولر پلانٹس ہوتا ہے وہ ہمارے پاس کنیکٹ ہوتا ہے بیٹریز کے ساتھ. یہ ہم نے اس ماڈل میں ایک بیٹری شو کی ہے. تو ہم جب سولر سسٹم کو ہم بیٹری کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں, بیٹری جو ہمارے پاس کنیکٹ ہوئے گی ایک انورٹر کے پاس. انورٹر کے پاس اس لیے کنیکٹ ہوتی ہے کیونکہ جو ہمارے پاس ڈی سی کرنٹ ہوتا ہے وہ چینج ہو جائے الٹرنیٹنگ کرنٹ. گریڈ لگائے ہوئے ہوتے ہیں جس میں ہمارے پاس جو بجلی ہوتی ہے وہ ہمارے پاس گھر میں جا سکے. تو ہم نے یہاں پہ ایک انورٹر لگائے ہیں جو کہ بجلی کنورٹ کر سکے انٹو الیکٹریکل کرنٹ. یہ ہم نے جب پاور آن کی, پاور اسٹیشن سے ہم نے گریڈ سے پاور آن کی, تو یہاں پہ الٹرنیٹنگ کرنٹ میں بجلی گھر تک پرووائڈ ہوتی ہے. چونکہ ہماری بیٹری لو ہو گئی اس وجہ سے لائٹ آن نہیں ہو پا رہے ہیں. تو ہم نے ایک ویلیج شو کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ایک ویلیج ہے, ہم نے ایک گریڈ اسٹیشن سے ایک سولر انرجی کے تھرو ہم نے کیسے بجلی دی ہے. اس سولر انرجی کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں بجلی جو ہوتی ہے وہ ضائع نہیں ہوتی. اس میں ہم نے جنریٹر لگائے ہوئے ہوتے ہیں. جنریٹر جو ہمارے پاس جو پولوشن کریٹ کرتا ہے, نوائز پولوشن ہو گیا, ایئر پولوشن کیا ہے, ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ پولوشن ختم ہو جائے. اس کے لیے ہم نے یہ سولر انرجی پاور پلانٹس کا جو ماڈل یہ پریپیئر کیا ہوا ہے. اس میں ہمارے پاس جو ہوتے ہیں ویلیج ہوتے ہیں, ویلیج میں بجلی جاتی ہے تھرو پراپر چینل. ہم اس ماڈل میں اس طرح کا سسٹم لگایا ہوا ہے کہ اس میں بجلی ضائع نہیں ہوگی. بجلی ضائع اس طرح کی نہیں ہوگی کہ اس میں بجلی چوری کا چانس ہی نہیں ہوگا, کیونکہ جب یہ کرنٹ سٹارٹ ہو جائے تو اس میں سٹاپ نہیں ہوگی. یہ سٹاپ نہیں ہوگی, جب ایک بار سٹارٹ ہو جائے تو یہ چلتی رہے گی جب تک اس میں کوئی کنٹرولر سے اس کو سٹاپ نہ کر سکے کوئی. اچھا, جیو تھرمل پاور پلانٹ ہے یہ ٹوڈے جو ماڈل ہے. مین جو پرپز ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ہم کس طرح ارتھ کی جو انٹرنل ہیٹ ہے وہ ہم یوٹیلائز کر سکے اور اس سے ہم انرجی جو ہے نا وہ حاصل کر سکیں. کیا کرتے ہیں ہم کہ ارتھ میں جیو تھرمل زونس ہوتے ہیں, اور جیو تھرمل زونس کے ساتھ جو واٹر ہوتے ہیں وہ سپر ہاٹ ہوتا ہے, اور اس کا جو ٹیمپریچر ہوتا ہے وہ 150 ڈگری سی سے لے کے 200 ڈگری سی تک ہوتا ہے. تو کیا کرتے ہیں کہ ہم سرفیس سے ڈرلنگ کرتے ہیں اور اپ ٹو ڈیپ 2 کلومیٹر, 3 کلومیٹر, 1 کلومیٹر جو ہے نا وہ ہم جو ان کے واٹر ریزروائر جو کہ سپر ہاٹ ہوتے ہیں ان کو ہٹ کرتے ہیں اور ان کے جو واٹر ہے وہ نیچے سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں. پھر کیا کرتے ہیں ہم کہ جو واٹر اوپر آ جاتا ہے, اب جب سب سرفیس میں واٹر ہوتا ہے تو ان کا پریشر جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ہوتا ہے, صحیح ہے, تو وہ اپنی ہی اسٹیٹ میں ہوتا ہے لیکوڈ اسٹیٹ میں. لیکن جب اس کو ہم سرفیس پہ لے کے آتے ہیں, اس کو ہم ٹینکس میں ڈال دیتے ہیں, تو ان کا جو پریشر ہے وہ کم ہو جاتا ہے اور وہ جو ان کی واٹر ہے اور ویپرس وہ دونوں الگ الگ ہو جاتے ہیں. ہمارا آگے کام کیا ہے اس ماڈل کے کہ ہم وہ جو واٹر ویپرس ہیں ان کو یوٹیلائز کر سکیں, ان کو پریشرائز کر سکیں اور ان کو ٹربائن میں جو ہے نا وہ ان کو ٹربائن میں ڈال دیں تاکہ ٹربائن چلے اور ساتھ میں کیا ہمیں انرجی. یہ ہے, ہم یہاں پہ اوپر سے نیچے سے پانی ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, یہاں پہ آ جاتے ہیں, یہ 3 ٹینک ہیں, ان میں ہم اسٹور کرتے ہیں, صحیح ہے. یہاں پہ ان کا پریشر جو ہے وہ ڈیکریز ہو جاتا ہے اور یہ جو واٹر ویپرس ہوتے ہیں وہ اوپر آ جاتے ہیں اور ان کو ہم یہاں پہ ٹربائن میں ریڈائریکٹ کرتے ہیں, اور جو پانی بچ جاتا ہے ان کو ان ٹینکس میں اسٹور کرتے ہیں اور پھر واپس جو ہے وہ سب سرفس میں ڈالتے ہیں تاکہ یہ رینیویبل سورس رہے.
ये है रिग. रिग मीन्स रोटेशन एंड ग्राउंड. इसको हम यूज़ करते हैं किस चीज़ के लिए? ड्रिलिंग के लिए. ये हम तब यूज़ करेंगे जब हमारे पास रिजर्वायर रॉक की इंटरप्रिटेशन हो गई हो. जब हमें रिजर्वायर रॉक मालूम हो वो हम किस तरह फाइंड करेंगे रिजर्वायर रॉक. पहले आप ये समझे कि रिजर्वायर रॉक होता क्या है. रिजर्वायर रॉक वो रॉक है जिसमें हमारे पास ऑयल और गैस हो. रिजर्वायर रॉक हम इस तरह मालूम करके कुछ जो फिज़िकल टेक्निक है इसके ज़रिए पहले हम रिजर्वायर रॉक की इंटरप्रिटेशन करेंगे. वो जो फिज़िकल टेक्निक जो है वो इसमें सेस्मिक मेथड हैं, रेजिस्टिविटी मेथड हैं, ग्रेविटी मेथड हैं. तो फिर इन सब मेथड से हम अपना अपना डेटा कलेक्ट करते हैं. फिर इन डेटा की बुनियाद पर हम एक मैप जनरेट करते हैं और इसी मैप से फिर हम आसानी से रिजर्वायर किसी भी रिजर्वायर रॉक की इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं. जब मैप में हम रिजर्वायर रॉक की इंटरप्रिटेशन कर लें तो फिर वहाँ पर हम रिग लगाते हैं और ये ड्रिलिंग जो है स्टार्ट करते हैं. इसके फिर हमारे पास मुख्तलिफ सिस्टम हैं वो आपके साथ शाकिर भाई शेयर करें. बिस्मिल्लाहिर्रहमान रहीम. रिग जो होता है, रिग इसमें हमारे साथ फाइव सिस्टम होते हैं. इसमें फर्स्ट सिस्टम जो है वो हमारे साथ पावर सिस्टम जो होता है. इसमें हमारे साथ जनरेटर लगे. इसमें पहले जो होता है हमारे साथ पावर सिस्टम में हमारे साथ डिफरेंट इंजन या जनरेटर हम लगाते हैं. अमूमन हमारे साथ तीन जनरेटर होते हैं. वो उस टाइम एक्टिव भी होते हैं, वो इसको इलेक्ट्रिसिटी मुहैया करते हैं. और इसके साथ हमारे साथ दूसरा सिस्टम हमारे साथ रोटरी सिस्टम जो है वो हमारे साथ नाम से जाहिर है. रोटरी सिस्टम में हमारे साथ रोटेशन होती है. इसमें हमारे साथ रोटरी पाइप्स होते हैं, कीली वगैरह होती है. इस सिस्टम के ज़रिए हम रोटेशन करते हैं. रोटरी सिस्टम के बाद हमारे साथ आता है सर्कुलेटरी सिस्टम में हमारे साथ मेन सिस्टम होता है. सर्कुलेटरी सिस्टम में हम मड टैंक इस्तेमाल करते हैं. मड टैंक में हमारे साथ मड्स होती है और ये मड जो होता है ये स्पेशल मड्स होता है मड टैंक में. और इसमें हमारे साथ मड प्रेशर पम्प भी लगा हुआ होता है. मड प्रेशर पम्प जो होता है ये हमारे साथ प्रेशर मुहैया करते हैं किस चीज़ को, मड को. इस प्रेशर की वजह से हम मड को इंजेक्ट करते हैं थ्रू दी कोल्सा. और जब मड नीचे जाता है इतना प्रेशर हम देते हैं कि ये नीचे जाके उससे कटिंग सैंपल जो होते हैं वो इसको अपने साथ लेके ऊपर आते हैं. ऊपर आके हमारे साथ स्टैंड पाइप में आता है. इसको हम स्टैंड पाइप कहते हैं. स्टैंड पाइप एंड होस नेक्स. इसमें हमारे साथ जो होता है वो फिर आता है. उससे आके उसमें हमारे साथ इम्प्योरिटीज़ बहुत ज़्यादा होती है. उसमें हमारे साथ सैंपल्स होते हैं. वो फिर हमारे साथ शेल शेकर में आते हैं. शेल शेकर जो होता है ये इसकी शेकिंग करती है, इस मड की शेकिंग करती है. और इसका काम जो होता है ये हमारे साथ इससे जितने भी पार्टिकल्स होते हैं उसको सेपरेट करते हैं. और इसमें हमारे साथ ऐसी पार्टिकल्स होते हैं जो शेल शेकर जो होते हैं वो इसको सेपरेट नहीं करते. वो इससे इसके मड के साथ आगे जाते हैं. आगे जाके हमारे साथ ये डिसेंडर में आते हैं. ये हमारे साथ डिसेंडर होता है. डिसेंडर का काम ये है हमारे साथ कि डिसेंडर जो होता है ये मड में जितनी भी सेंड साइज के पार्टिकल्स होते हैं उसको इससे सेपरेट करते हैं. और सेंड साइज से स्मॉल पार्टिकल जो होते हैं वो मड में फॉरवर्ड जाते हैं डिसेल्टर पे. डिसेल्टर जो होता है, डिसेल्टर का एक काम होता है कि मड में हमारे साथ जितने भी सेल्ड साइज के पार्टिकल्स हैं वो इसे सेपरेट करते हैं. और सेल्ड साइज से भी स्मॉल पार्टिकल हमारे साथ क्ले साइज के पार्टिकल्स होते हैं वो हमारे साथ मड में नेक्स्ट शेप होते हैं सेंट्रीफ्यूग इसे क्ले साइज पार्टिकल होता है उसको भी सेपरेट करते हैं. फिर ये मड दोबारा हमारे साथ आता है मड टैंक में. मड टैंक से गया भी और मड टैंक में आए भी, इसे ये इसको हम सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं. और मड टैंक में आने से पहले हम मड की चार टेस्ट करते हैं. इसमें हम मड की वेट टेस्ट करते हैं, इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट करते हैं और इसकी टेम्परेचर को टेस्ट करते हैं, इसकी विस्कोसिटी को चेक करते हैं. फिर ये मड टैंक में दोबारा आता है. ये मड जो होता है वो स्पेशलाइज मड होता है ना, ठीक है? एक स्पेशलाइज मड होता है, स्पेशल केमिकल से बनाता है. इसके लिए स्पेशल मड इंजीनियर होता है, ठीक है? स्पेशल मड इंजीनियर होता है, वो उस मड को डिज़ाइन कर देता है, ठीक है? और इसके साथ साथ इस मड का काम ये होता है कि ये बिट जो होता है जो ड्रिल करता है ना, बोर बना देता है, वो इसको कूल रखता है. चूँकि ये नीचे जाता है और फ्रिक्शन की वजह से ये हीट अप प्रोड्यूस कर देता है. और मड का काम ये होता है जो हीट जो है वो कम कर देता है, बिट जो है वो कूल कर देता है. और दूसरा काम मड का ये होता है कि ब्लो आउट हो जाती है. कभी कभार ऐसे फॉर्मेशन होते हैं कि इसका प्रेशर जो है वो मड से डिफरेंट हो जाता है. जब मड से डिफरेंट हो जाता है तो ब्लो आउट का खतरा हो जाता है. तो वो मड जो है वो ब्लो आउट को भी प्रिवेंट कर देता है. और तीसरा जो है वो सैंपल जो है कटिंग जो है नीचे कटिंग कर देता है. तो अपनी प्रेशर के ज़रिए वो शेल शेकर तक लेके आता है. और मड
मड जो है वो दूसरा काम जो होता है कभी कभार हमारे पास जो नीचे फॉर्मेशन जो होते हैं वो डिफरेंट लेथालोजी के होते हैं, हर किस्म के प्रेशर, हर एक लेथालोजी की अपनी प्रेशर होती है। और मड इंजीनियर का काम ये होता है कि ये नीचे प्रेशर जो है वो भी देखता है कि ये नीचे कितना प्रेशर है और मड का कितना प्रेशर होता है। कभी कभार ऐसा होता है कि नीचे प्रेशर जो है रिजर्वायर का प्रेशर है, फॉर्मेशन का प्रेशर हो जाता ज़्यादा हो जाता है और मड का प्रेशर जो होता है वो कम होता है, तो ब्लू वुड का खतरा होता है, दमा का हो जाता है, तो वो रिग जो है वो ज़ाया हो जाता है। तो इसी सूरत में हमें स्पेशल मड इंजीनियर रखना पड़ता है और स्पेशल मड इस्तेमाल करते हैं। ये हमारे साथ ये मॉडल सेडिमेंट्री जो पोजिशन है एनवायरनमेंट शो कर रहा है करो, जिसमें ग्लेशियर माउंटेन्स और रिवर और ट्रिब्यूटरीज वगैरह और मेरीन एनवायरनमेंट शो किए हुए हैं। फॉर एग्जांपल ग्लेशियर जब मेल्ट होता है जो कोल्ड एनवायरनमेंट में बनता है, हाई माउंटेन्स जो मेल्ट हो जाते हैं वहाँ में टम्परेचर की वजह से जो उसका वो आउट वाश हो, उसके बाद रिवर बनता है, रिवर से मेरीन उसके मुख्तलिफ सेडिमेंट्स हो पार्टिकल्स पाए जाते हैं और डिपॉजिट होते हैं। हमारे पास सेडिमेंट्री डिपॉजिट है, सेडिमेंट्री एनवायरनमेंट है, ये जो रॉक्स होते हैं उसके ऊपर हमारे पास ग्लेशियर होता है, ग्लेशियर मेल्ट होते हैं वो हमारे पास ट्रिब्यूटरी के जरिए उधर रिवर या ओशन में जाते हैं, रिवर से यहाँ से जब जाते हैं तो उसकी जो एयर पे साइड पे उसकी स्पीड ज़्यादा हो जाती है, अंदर की तरफ स्पीड कम होती है, यहाँ पे वो जो सीडिमेंट यहाँ से ले आते हैं वो यहाँ पे डिपॉजिट हो जाता है और यहाँ पे वो जो इसकी स्पीड तेज हो जाती है इसी यहाँ से वो दोबारा रोशन कर लेते हैं और आके उधर डिपॉजिट करते हैं, लेयर बाई लेयर बनते हैं। और जब हमारे पास दो कॉन्टिनेंट आपस में टकराते हैं इसके बाद उधर ओशन में तो डिपॉजिट हो जाता है तो वो बल्ज आउट होता है और उसके बाद हमारे पास सेडिमेंट्री रॉक्स जो होता है वही से बनते हैं। मेरा नाम जो है आकिब सईद है, हेलो, मॉडल हमने तैयार किया, चार मेंबर है, ज़ीशान मोहम्मद, ज़ीशान हसन अख्तर एंड लाज लतीफ़ वनवरा विद मी। हमारे पास जो होते हैं टू प्रोसेस होते हैं, एक कन्वेंशनल होता है, दूसरा हमारे होता है अनकन्वेंशनल होता है। कन्वेंशनल जो क्लासिकल टेक्नोलॉजी है, हम डायरेक्ट यहाँ पर रिजर्वायर होता है स्टोरेज ऑफ गैस एंड ऑयल, तो हम डायरेक्ट इसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, लेकिन अनकन्वेंशनल प्रोसेस जो होता है हम डायरेक्ट सोर्स रास्ते जहाँ पर प्रोडक्शन होती है ऑयल एंड गैस, जहाँ पर ऑर्गेनिक कंटेंट होते हैं इस लेयर में, इसको हम शेल कहते हैं, ठीक है, उससे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल रेक, इसको हम पहले हम फर्स्ट ऑफ ऑल ड्रिलिंग करते हैं, ठीक है, हम वर्टिकल ड्रिलिंग करते हैं, फिर एंगल बाई एंगल इसको हम डाइवेशन देते हैं, हमें इसको हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करते हैं, फिर हंड्रेड ऑफ मीटर हम इसको ड्रिल करते हैं एंड टू दी सोर्स रॉक्स व्हिच इज शेल ऑन। ड्रिलिंग के बाद ऑन इसका जो डेप होता है वो 1000 मीटर, 2000 मीटर मे बी एंड हंड्रेड ऑफ मीटर हम। इसके बाद हम एक वाटर प्रेशराइज मशीन है, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास टैंकर होते हैं जो वाटर सप्लाई करते हैं, वाटर जो होता है 90% होता है और जो 9% हमारे पास सेंड होते हैं और माइनर अमाउंट ऑफ 1% या 0.1% हम केमिकल यूज़ करते हैं विच इज एसिड। ये वाटर प्रेशराइज मशीन जो होता है ये प्रेशर डिवेलप करता है फॉर वाटर, वाटर प्रेशर प्रेशराइज वाटर होता है वो इंजेक्ट करते हैं इनटू द बोर, देखो फिर आगे हमारे नोजल लगे होते हैं, नोजल लगे होते हैं, प्रेशराइज वाटर विद हाई प्रेशर रिलीज होते हैं, आउटिंग करते हैं, सही तो नोजल किस लिए यूज होता है, नोजल वाटर आउटिंग के लिए, नोजल किसे कहते हैं, हमारे पास पोर्स होते हैं, ठीक है, वाटर जो रिलीज होते हैं विद हाई प्रेशर हो यहाँ हमारे पास फ्रैक्चर डिवेलप करता है, ठीक है, फ्रैक्चर डिवेलप करने के बाद इसमें जो सेंस पार्टिकल होते हैं वाटर फ्रैक्चर डिवेलप करता है, सेंस पार्टिकल जो होते हैं वो जो फ्रैक्चर होते हैं इसको मेंटेन रखता है, और जो हमारे पास एसिड होते हैं ये वाटर रिएक्शन विद पाइप इसको रिड्यूस करता है, कोरोजन प्रोसेस को रिड्यूस करता है, ठीक है।
बायोमास। बायोमास का मतलब है बायो मीन्स निकले लाइफ से, लाइफ मतलब ऑर्गेनिजम्स हो, मास का मतलब है वेस्ट प्रोडक्ट हो। तो इससे जो हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के वेस्ट और प्रोडक्ट होते हैं उससे बिजली बनाते हैं। और हम कैसे बनाते हैं, सबसे पहले हम मास लेकर मतलब वेस्ट प्रोडक्ट लेकर आते हैं कंटेनर में, ठीक है, हम इसको फिर इसमें डालते हैं, इसका स्टोरेज है। यहाँ से जब हम इसको स्टोर करते हैं, जब ये भर जाते हैं पूरा, तो हम पावर ऑन करते हैं। जब पावर ऑन करते हैं तो आता है बॉयलर में। बॉयलर में हम इसको इतना टेम्परेचर देते हैं, इतना मेल्ट करते हैं कि ये स्टीम में हो जाए कन्वर्ट हो। अगर इस बॉयलर का टेम्परेचर खुद बढ़ जाए तो उसके लिए हमने वाटर टैंक लगाया है जो इसके टेम्परेचर को बरकरार रखता है, ठीक है। जब स्टीम में कन्वर्ट हो जाए, जितनी स्टीम ज़्यादा होगी, फिर स्टीम आती टर्बाइन में, टर्बाइन मतलब रोटरी, ये घूमता है, ठीक है। जितनी स्टीम ज़्यादा होगी उतना टर्बाइन तेज़ घूमेगा, जब टर्बाइन घूमेगा तो जनरेटर के पास सप्लाई जाएगी, जनरेटर ऑन होगा तो मतलब बिजली बनेगी, इससे फिर हम बिजली को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। हमारा जो एक प्रोजेक्ट है ये इसके बारे में है कि हाउ वी प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम द कोल एनर्जी, ठीक है। और कोल हमारे पास नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है, फॉर एग्जांपल ये ना ख़त्म होने वाला, मतलब इसका सोर्स जारी होगा, हमारे पास इतना ज़्यादा है कि मतलब इसका सोर्स नहीं ख़त्म होगा, लिमिटेड नहीं है। इसके जो एक्चुअल मॉडल है वो इधर पे है, यहाँ पे सबसे पहले इसमें कोल सप्लाई लगे होते हैं, प्रोडक्शन हाउस से हम कोल लेते हैं, यहाँ पे कोल सप्लाई कर देते हैं, फिर इसके लिए कन्वेयर लगा होता है, कन्वेयर का काम होता है कि वो इसको आगे प्रोसीड करे इस कोल को, तो यहाँ पे लाल लथपथ करे, फिर वो आता है कन्वेयर इसको ले जाता है पल्वराइजर का काम होता है कि बड़े बड़े ये, इसलिए हम तक सिंपल क्वेश्चन यहाँ पे एराज होता है कि छोटे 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 में क्यों तक सीख करते हैं। जिस तरह आपने रोजमर्रा जिंदगी में देखा होगा जब व्यक्ति बड़े बड़े होते हैं वो आग इजीली नहीं ले सकता, मतलब उसकी कंबस्टन इजीली नहीं होती, उसके बाद बादल में यहाँ पे स्टीम प्रोड्यूस होता है, इसकी कंबस्टन हो जाती है, स्टीम का इतना प्रेशर होता है कि वो आगे यहाँ पे टर्बाइन लगे होते हैं और टर्बाइन को घुमाता है, टर्बाइन फिर टर्बाइन का काम ये होता है कि वो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करे, इलेक्ट्रिकल फिर जनरेटर में वो भी जाती है, वो इस तरह ट्रांसफार्मर ग्रेड इसका मॉडल है। अब इसमें हमने ये कोल सोर्स रखा है, जब इसको हम कंबस्ट कर देंगे तो यहाँ पे ये बॉयलर लगा होता है, जिस तरह मैंने ऊपर बताया कि बॉयलर इसका काम, इसमें वो प्रेशर प्रोड्यूस होता है, स्टीम प्रोड्यूस होता है, स्टीम फिर इस पाइप के जरिए बाहर आता है, जब बाहर आता है तो इस टर्बाइन को घुमा देता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जस्ट इमेजिन कि यहाँ पे हमने इसको जलाया और यहाँ पे स्टीम प्रोड्यूस हुआ और वह यहाँ पे इस पाइप के जरिए बाहर आ रहा है और ये टर्बाइन को रोटेट कर रहा है, अगर ये टर्बाइन को रोटेट कर रहा है तो इसके बाद होता है जनरेटर होता है, मतलब मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट कर देता है, वो इस तरह कन्वर्ट कर देता है कि देखे इधर, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे से स्टीम आ रहा है, ठीक है, ये देख रहा है, ये लाइट हमें मिल रहा है, मतलब इस तरह काम करे, इस मॉडल हमने कोल से हम इस तरह एनर्जी को प्रोड्यूस करें, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करें। इवन पाकिस्तान में इसके डिफरेंट प्लांट्स लगे हुए थे, मतलब इसकी कैपेसिटी भी डिफरेंट करता है, जिस तरह आपका ये इतना बड़ा होता है उतना आपको आउटपुट ज़्यादा देगा, टर्बाइन भी तकरीबन इस पर मेगावाट $1100 आता है, $1100 इस पर मेगावाट, 1 मेगावाट पे, मतलब इस तरह आपको दे सकता है। अब पाकिस्तान में जो प्लांट्स हैं वो इधर पे है, मेजर जो है वो एक है सहिवाल कोल पावर प्लांट, सहिवाल पंजाब में है, ये तकरीबन 1320 मेगावाट बिजली दे सकता है और ये 2017 में मतलब रनिंग पे है, मतलब दे रहा है। और दूसरा सबसे जो बड़ा है वो कराची में है, पोर्ट कासिम कोल पावर प्लांट कराची सिंध में है, वहाँ पे 1320, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा दे रहा है कि यहाँ पे हमारे पास कोल के सोर्सेज ज़्यादा है, जब सोर्स ज़्यादा होता है तो डिफिनेटली इसका आउटपुट भी ज़्यादा आएगा।